Hello, very good morning to all my viewers. Today I am going to start maths video for class 8. And as per demand of the students, I am going to start from chapter 14, polygons. So let us define the polygons. First, what is a polygon? Let us say polygon is made of two Greek words, poly, which means many, and gon means angles. Hence, polygon literally means a figure having many angles. A figure having many angles, and a figure can have many angles if it has many sides. So we can extract the definition of polygon from the word an area enclosed by three or more sides is called a polygon. Polygon का literal meaning होता है ऐसा figure जिसमें बहुत सारा angle हो, और किसी फिगर में बहुत सारा एंगल हो सकता है अगर उस फिगर में बहुत सारा साइड्स है तो इसका डेफिनेशन हम लोग निकालते हैं इसके वर्ड से. एन एरिया एनक्लोज्ड बाय थ्री और मोर साइड्स इज कॉल्ड अ पॉलीगन. ऐसा एरिया जो तीन मिनिमम तीन साइड्स चाहिए एरिया को, किसी भी एरिया को एनक्लोज करने के लिए, तो एनक्लोज एन एरिया रिक्वायर मिनिमम थ्री साइड्स. तो ऐसा एरिया जो तीन या तीन से अधिक साइड से एनक्लोज्ड हो, घिरा हुआ हो, उसको पॉलीगन कहते हैं. द एग्जांपल्स आर, एग्जांपल ऑफ द पॉलीगन आर ट्रायंगल, क्वाड्रिलेटरल, पेंटागन, हेक्सागन, हेप्टागन, ऑक्टागन, नोनागन, ईटीसी. एंड ट्रायंगल इज द ट्रायंगल इज अ पॉलीगन हैविंग लेस्ट नंबर ऑफ साइड्स. लेट अस डिफाइन दिस वन बाय वन. डिफाइन करते हैं हम लोग. ट्रायंगल, अ पॉलीगॉन हैविंग थ्री साइड्स इज कॉल्ड अ ट्रायंगल. वी कैन सी इन द फिगर, फिगर ए बी सी, इट इज अ ट्रायंगल एंड इट इज हैविंग थ्री साइड्स, नेमली ए बी, बी सी, ए सी, एंड थ्री एंगल्स एज एंगल ए, एंगल बी, एंगल सी, और यू कैन रीड एज एंगल बी ए सी और एंगल ए बी सी और एंगल ए सी बी. This is a triangle. Let us define the next. The next is quadrilateral. A polygon having four sides is called a quadrilateral. In the given figure, ABCD is a quadrilateral having four sides, namely AB, BC, CD, and DA, and four angles, namely angle A, angle B, angle C, and angle D. Next, pentagon. A polygon having five sides is called a pentagon. Polygon जिसमें पांच साइड हो उसे pentagon कहते हैं. In the given figure, you can see figure A, B, C, D, E is a pentagon having five sides, namely A, B, B, C, C, D, D, E, and E. And five angles, angle A, angle B, angle C, angle D, and angle E. The next is hexagon. Similarly, we can define all other polygons like hexagon. A polygon having six sides is called a hexagon. Heptagon, a polygon having seven sides is called a heptagon, and a polygon having eight sides is called a octagon, and so on. And a polygon having 100 sides is called a 100-sided polygon. Let us see the different types of polygons. There are two types of polygons, concave polygon and convex polygon. Polygon दो तरह का होता है, concave polygon and convex polygon. Concave polygon, a polygon in which at least one angle is greater than 180 degrees is called a concave polygon. ऐसा polygon जिसमें कम से कम एक एंगल 180 डिग्री से ज्यादा हो तो कॉन्केव पॉलीगॉन कहते हैं.
and in the given figure ABCD, you can see that angle ABC. इस फिगर में एंगल ए बी सी 180 से ज्यादा है. हाउ कैन वी से दैट दिस एंगल इज ग्रेटर देन 180? हाउ? लेट अस सी. प्रोड्यूस ए बी. ए बी टू ई. ए बी को प्रोड्यूस करते हैं इधर. तो जो ये एंगल होगा, व्हाट दिस एंगल विल बी? एंगल ए बी ई स्ट्रेट एंगल, दैट इज 180 डिग्री. एंड एंगल ए बी सी, एंगल ए बी सी इज इक्वल टू, इट इज मोर देन एंगल ए बी. दिस इज एंगल ए बी. एंड नाउ व्हेन वी ऐड ई बी सी, दैट एंगल ए बी सी. सो वी कैन से दैट एंगल ए बी सी इज ग्रेटर देन 180 डिग्री. स्ट्रेट एंगल से ज्यादा कर्व है इस एंगल का. तो स्ट्रेट एंगल 180 डिग्री का होता है और ये 180 से ज्यादा होगा, इट मीन्स इट इज मोर देन 180 डिग्री. In the next is convex polygon. A polygon in which each angle is less than 180 degree is called a convex polygon. ऐसा polygon जिसमें each angle 180 degree से कम हो, convex polygon कहते हैं. We can see in the given figure ABCD, here each angle is less than 180 degree. It is clear. एंगल इज लेस देन 180 डिग्री. कैसे कर सकते हैं कि 180 डिग्री से लेस है? प्रोड्यूस एनी साइड्स. लेट अस वी प्रोड्यूस दिस साइड. सो दिस होल एंगल विल बी 180 डिग्री. दिस होल एंगल विल बी 180 डिग्री. एंड व्हेन वी कंसीडर एडीसी, एंगल एडीसी, इट इज ऑब्वियसली लेस देन 180 डिग्री. नेक्स्ट वी विल डिस्कस रेगुलर पॉलीगॉन एंड इरेगुलर पॉलीगॉन. लेट अस सी डिफरेंट टाइप्स ऑफ पॉलीगॉन्स. देयर आर टू टाइप्स ऑफ पॉलीगॉन्स, अदर रेगुलर पॉलीगॉन एंड इरेगुलर पॉलीगॉन. अ पॉलीगॉन हैविंग ऑल साइड्स एंड ऑल एंगल्स इक्वल इज कॉल्ड अ रेगुलर पॉलीगॉन. ऐसा पॉलीगॉन जिसमें ऑल साइड्स इक्वल हो और साथ ही साथ ऑल एंगल्स भी इक्वल हो. ऐसे कंडीशन है, ऑल साइड्स अगर इक्वल होगा तो ऑल एंगल्स भी इक्वल होगा. ऑल साइड्स अगर इक्वल हो तो उसको रेगुलर पॉलीगॉन कहते हैं. रेगुलर पॉलीगॉन का एग्जांपल, एग्जांपल सर पॉलीगॉन आ रहा है, इक्विलैटरल ट्रायंगल एंड स्क्वायर. दिस इज द एग्जांपल ऑफ रेगुलर पॉलीगॉन. इक्विलैटरल ट्रायंगल, एज वी ऑल ऑफ अस नो दैट इन एन इक्विलैटरल ट्रायंगल ऑल साइड्स आर इक्वल एंड ईच एंगल इज इक्वल टू 60 डिग्री. देयर दिस सिंबल mark on the three sides indicates that the three sides are equal. In the next, in a square, all sides are equal and each angle is equal to 90 degree. The next is irregular polygon. The polygons which are not regular are called irregular polygons. The scalene triangle, isosceles triangle, rectangle, rhombus, etc., these all are the examples of irregular polygons. Let us see the formula and solve the question. For a regular polygon, its exterior angle is equal to 360 degree divided by n, where n is the number of sides of the polygon. Regular polygon के लिए its exterior angle होता है 360 को divide करेंगे number of sides से. To find the exterior angle of a triangle, we divide 360 by 3. As a triangle has three sides, triangle में तीन side होता है. Triangle का each exterior angle 360 by 3. So before moving ahead, I would like to recall exterior angle. What is an exterior angle? Exterior angle क्या होता है? Draw a polygon, say angle. प्रोड्यूस एनी ऑफ इट्स साइड, किसी भी साइड को प्रोड्यूस कीजिए. बीसी को प्रोड्यूस किए डी तक, तो इस तरह से जो एंगल बना दैट इज कॉल्ड एक्सटीरियर एंगल. इफ वी प्रोड्यूस एनी साइड ऑफ अ पॉलीगॉन, देन द एंगल सो फॉर्म बिटवीन द एक्सटेंडेड साइड एंड द साइड एडजेसेंट टू इट इज कॉल्ड एन एक्सटीरियर एंगल. किसी पॉलीगॉन में साइड को एक्सटेंड कीजिए, किसी भी साइड को,
इस तरह से एक्सटेंडेड साइड और एडजेसेंट साइड के बीच में जो एंगल बनता है उसको एक्सटीरियर एंगल बोलते हैं। तो इच एक्सटीरियर एंगल फॉर ट्रायंगल कितना हो जाएगा, 360 डिवाइडेड बाय 3, 120 डिग्री। फॉर क्वाड्रिलेटरल डिवाइड 360 बाय 4, दैट इज 90 डिग्री, बट इट इज फॉर अ रेगुलर पॉलीगॉन। नेक्स्ट, इच एक्सटीरियर एंगल इक्वल टू 180 माइनस इच एक्सटीरियर एंगल। रेगुलर पॉलीगॉन में इच एक्सटीरियर एंगल, इंटीरियर एंगल सॉरी, इच इंटीरियर एंगल होता है 180 माइनस इच एक्सटीरियर एंगल। इफ यू फाइंड एनी डिफिकल्टी टू लर्न दिस फॉर्मूला, देन आई हियर इंट्रोड्यूस अ टेक्निक हाउ दिस फॉर्मूला इज बेस्ड ऑन द थ्योरम लिनियर पेयर। ये लिनियर पेयर पे बेस्ड है। से लिनियर पेयर क्या होता है, व्हाट इज अ लिनियर पेयर? लिनियर पेयर सेज इफ रे एक्सटेंड्स ऑन अ लाइन, इफ रे एक्सटेंड्स ऑन अ लाइन देन द सम ऑफ द एडजेसेंट एंगल सो फॉर्म इज 180 डिग्री। लिनियर पेयर कहता है अगर किसी लाइन पे कोई रे हो तो क्या होगा, दो एंगल बनता है। अगर किस लाइन पे रे ड्रॉ करते हैं तो दो एंगल बनता है, नेमली से वी हैव लाइन ए बी एंड वी ड्रॉ लाइन ओ सी। पहले अगर लाइन ए बी ड्रॉ करते हैं कितना एंगल है, तो यहां पे एक स्ट्रेट एंगल है, नहीं इस पे कोई पॉइंट है ओ। अगर यहां पे लेते एंगल, एक एंगल है ए ओ बी, इस पे एक रे ओसे ओसी एक रे ड्रॉ कीजिए तो क्या होता है, दो एंगल बन जाता है, एंगल ए ओ सी एंड एंगल बी ओ सी। नाउ द सम ऑफ दिस एंगल विल बी 180 डिग्री, दिस इज लिनियर पेयर। अगेन इफ अ रे एक्सटेंड्स ऑन अ लाइन देन द सम ऑफ द एडजेसेंट एंगल्स सो फॉर्म दिस 180 डिग्री। अगर किसी लाइन पे कोई रे एक्सटेंड हो तो इस तरह से जो दो एडजेसेंट एंगल बनता है उसका सम 180 डिग्री होता है। तो इसमें लिनियर पेयर का एप्लीकेशन है। इस फॉर्मूला को याद रखने के लिए, अगर आपको ये फॉर्मूला याद नहीं भी रहता है तो भी हम लोग इंटीरियर एंगल रेगुलर पॉलीगॉन का फाइंड कर सकते हैं अगर एक्सटीरियर एंगल दिया हुआ है तो। कैसे, लेट अस सी। दिस इज पॉलीगॉन, सपोज हियर दिस इज एक्सटीरियर एंगल 120, एंगल ए बी डी एक्सटीरियर एंगल है, ये 120 डिग्री है एंड वी हैव टू फाइंड दिस एंगल, एंगल ए बी सी। सो हियर एंगल ए बी सी, एंगल ए बी डी प्लस एंगल ए बी सी इक्वल टू 180 डिग्री। ए बी डी प्लस एंगल ए बी सी 180 डिग्री होगा लिनियर पेयर से। तो एंगल ए बी सी क्या हो जाएगा, एंगल ए बी सी इक्वल टू 180 डिग्री माइनस एंगल 180 बी डी, दैट इज 180 माइनस एंड दिस इज द एक्सटीरियर एंगल फॉर दिस फिगर। तो हम लोग फॉर्मूला डिजाइन कर सकते हैं, इंटीरियर एंगल इक्वल टू 180 माइनस इच एक्सटीरियर एंगल। और ये बहुत सिंपल फॉर्मूला है, दिस इज अ सिंपल फॉर्मूला दैट यू ऑल कैन लर्न इजिली। लेट अस मूव टू द नेक्स्ट। द नेक्स्ट इज फॉर अ कन्वेक्स पॉलीगॉन, कन्वेक्स पॉलीगॉन के लिए सम ऑफ ऑल द एक्सटीरियर एंगल्स इक्वल टू 4 राइट एंगल्स। कन्वेक्स पॉलीगॉन के लिए ऑल एक्सटीरियर एंगल का सम 4 राइट एंगल्स, दैट इज 4 इनटू 90 डिग्री, दैट इज 360 डिग्री होता है। दिस फॉर्मूला इज आल्सो सिंपल दो, सो आई नीड नॉट टू एक्सप्लेन दिस एनी मोर। द नेक्स्ट इज सम ऑफ ऑल द इंटीरियर एंगल्स फॉर अ कन्वेक्स पॉलीगॉन, सभी इंटीरियर एंगल का सम कितना होता है, 2n माइनस 4 इनटू राइट एंगल्स। This formula is complicated a bit. This is lengthy a bit. It is, as I can find, show you. ये formula थोड़ा सा याद रखना, lengthy है. तो इसको हम लोग solve कर सकते हैं. इसको change कर सकते हैं. कैसे? Let us see. Sum of all इंटीरियर एंगल इक्वल टू एन इंटू एन माइनस 3 डिवाइडेड बाई 2, वेयर एन इज द नंबर ऑफ साइड्स ऑफ द गिवन पॉलीगॉन। तो
sorry, I have just written the formula of diagonals. Sum of all the interior angles equal to 2n minus 4 into right angles. 2 minus 4 in right angles. Let us solve this. 2n minus 4 and put the value of right angles 90 degree equal to 180 degree into n minus 360 degree. इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो यहाँ 180 डिग्री कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ n बचेगा इसमें से 180 डिग्री कॉमन लेंगे तो इसमें से 180 डिग्री कॉमन ले लेंगे तो 2 बचेगा ये हो जाएगा नाउ आई थिंक दिस इज इजी टू लर्न 180 डिग्री इंटू एन माइनस 2 यू कैन डू सो दिस इज द सिंप्लीफाइड फॉर्म ऑफ दिस फॉर्मूला यू कैन लर्न दिस एंड द नेक्स्ट इज नंबर ऑफ डायगोनल्स इन अ पॉलीगॉन इक्वल टू एन इंटू एन माइनस 3 बाय 2 वेयर एन इज द नंबर ऑफ साइड्स ऑफ द गिवन पॉलीगॉन दिस इज ऑल्सो सिंपल फॉर्मूला नाउ लेट अस सॉल्व सम questions based on these formulas. Let us solve some questions based on the formulas that I stated earlier. Here we have two questions. I have noted two questions. Is it possible to have a regular polygon each of whose exterior angle is 50 degree? क्या यह पॉसिबल है किसी रेगुलर पॉलीगॉन का इच एक्सटीरियर एंगल 50 डिग्री हो क्या ऐसा संभव है पॉसिबल है लेट अस सी टू सॉल्व दिस क्वेश्चन फर्स्ट वी विल हैव टू फाइंड द नंबर ऑफ साइड्स ऑफ द पॉलीगॉन इसका हम नंबर ऑफ साइड्स निकालेंगे पॉलीगॉन का अगर नंबर ऑफ साइड्स होल नंबर आता है तो पॉसिबल है और अगर फ्रैक्शन डेसिमल फॉर्म में आता है फ्रैक्शनल वैल्यूज का आता है साइड का तभी पॉसिबल नहीं है जैसा कि हम लोग जानते हैं बिकॉज नंबर ऑफ साइड्स इन अ पॉलीगॉन कैन बी अ होल नंबर इट्स नॉट इट मस्ट नॉट बी अ फ्रैक्शनल किसी भी पॉलीगॉन में ऐसा तो नहीं हो सकता कि 5.5 साइड्स होगा होल नंबर में होता है लेट अस फाइंड वी नो द फॉर्मूला फॉर रेगुलर पॉलीगॉन इज एक्सटीरियर एंगल equal to 360 degree divided by n. Here we have given its exterior angle 50 degree. We have to check. So put the value 50 degree equal to 360 degree by n where n is the number of sides of the polygon. Now transpose अब इसको ट्रांसपोज कीजिए n इक्वल एचएस ले जाएंगे और 50 डिग्री को आरएचएस में ले जाएंगे n इधर डिनोमिनेटर में आ इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा न्यूमरेटर में आ जाएगा n इनटू 50 डिग्री इक्वल टू 360 डिग्री नाउ ट्रांसपोज 50 डिग्री 50 डिग्री को ले जाए इधर 50 इधर मल्टीप्लाई इधर डिवाइड करेगा व्हाट यू सी इस 360 डिवाइड बाय 50 द आंसर इज नो कैंसिल 0 डिग्री 0 डिग्री एंड वी गेट 57.35 7.2 द नंबर ऑफ साइड कम्स 7.2 व्हाट यू थिंक इज इट पॉसिबल नो हियर वी हैव फाउंड द वैल्यू ऑफ साइड 7.2 व्हिच इज नॉट अ होल नंबर ये होल नंबर नहीं किसी भी पॉलीगॉन में इतना साइड संभव नहीं इसलिए पॉसिबल नहीं नो इट इज नॉट पॉसिबल to have a regular polygon each of whose exterior angle is 50 degree. The next question, this is similar also. The next question is it possible to have a regular polygon each of whose interior angles is 100 degree? क्या किसी regular polygon के लिए संभव है कि इसका its interior angle 100 degree? यहाँ भी हम same करेंगे, यहाँ भी नंबर ऑफ साइड्स निकालने का कोशिश करेंगे निकालेंगे अगर वो होल नंबर में आता है तो पॉसिबल है फिर फ्रैक्शन में डेसिमल में आएगा तो पॉसिबल नहीं
therefore here we are given each interior angle. So first, to find the number of sides of a polygon, we must have exterior angle. So first we will calculate exterior angle. For regular polygon, each exterior angle equal to क्या होता है each interior angle, sorry each exterior angle equal to 180 degree minus each interior angle. Each interior angle equal to 180 minus exterior angle, and each exterior angle equal to 180 degree minus interior angle. That's why I have written like this. Each exterior angle of a polygon for a regular polygon equal to 180 degree minus each interior angle. 180 degree minus here each interior angle is here given 100 degree equal to 80 degree. This is each exterior angle. Now each exterior angle equal to 360 degree by n for a regular polygon. Similarly, n equal to 360 degree, and the derivative will be each exterior angle. Here I have calculated exterior angle is 80 degree. Is 80 the factor of 360? Thus, will 80 divide 360 completely? No. Let us see. 0, 0 cancel. 4, 2, 4, 9, here, which is also not possible. लोग देखते हैं इस पॉलीगॉन का साइड कितना है, 4.5. क्या 4.5 साइड का कोई पॉलीगॉन हो सकता है? नहीं, तो ये भी पॉसिबल नहीं है. Let us see, solve the next questions from the exercise. Here we have the question. In the given figure, find the angle measure of X. Here, A, B, C, D is a quadrilateral in a polygon which all sides, side BA is produced to E, AB is produced to F, and BC is produced to G, and CD is produced to DH. DA को E तक प्रोड्यूस किया गया है, AB को F तक प्रोड्यूस किया गया है, BC को G तक प्रोड्यूस किया गया है, CD को H तक प्रोड्यूस किया गया है. और एंगल EAB 115 डिग्री है एक्सटीरियर एंगल, एंड एक्सटीरियर एंगल HDA 50 डिग्री है, और एक्सटीरियर एंगल DCG 90 डिग्री है, एंड वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ एंगल CBF X. वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ X. कैसे इसको फाइंड करेंगे? फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड टू फाइंड दिस वैल्यू.